ये कस्टमर अपना डेल इंस्पिरॉन 15 सीरीज का लैपटॉप लेकर आए हैं जो कि ऑन नहीं हो रहा है। कस्टमर ने हमें बताया कि वो इसे लेकर डेल के सर्विस सेंटर पर गए थे, जहां उन्हें बताया गया कि इसके मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है और ये मदरबोर्ड रिपेयर नहीं हो सकता है। इस कंडीशन में आपको नया मदरबोर्ड लगवाना पड़ और जिसकी कॉस्ट 20 से 25 हजार रुपए तक आएगी। ऐसा सुनकर कस्टमर की तो जान ही निकल गई और कुछ देर तक उनको को सांस भी नहीं आया। कस्टमर के पास इतना पैसा नहीं है कि वो नया मदरबोर्ड लगवा सके। कस्टमर ने यूट्यूब पर हमारी वीडियो देखी जिसमें हमारे लैपटॉप एक्सपर्ट मदरबोर्ड रिपेयर कर रहे थे। अब हम इस लैपटॉप के मदरबोर्ड को रिपेयर कर रहे हैं जिससे इस लैपटॉप की जान बचाई जा सके और कस्टमर को बहुत ज़्यादा खर्च न करना पड़े। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मदरबोर्ड रिपेयर होने के बाद में यह लैपटॉप बिल्कुल ठीक हो गया है और पहले की तरह बिल्कुल नया दिख रहा है।